हेलो फ्रेंड्स, कुछ दिन पहले मैं पके हुए करेले के बीज से इस पौधे को उगाई थी। यहाँ पे देखिए। और अब मैं इसका अपडेट दूंगी कि ये पौधा मेरा कितना बड़ा हो गया है। आप पके हुए जो लाल करेले हो जाते हैं उनके बीज को आप धो के सुखा के मिट्टी में दबा दीजिए, तो उनसे आपके नए नए पौधे तैयार हो जाएंगे। यहाँ पे देखिए, कुछ दिन बाद ये पौधा इतना बड़ा हो गया और उसके बाद अब ये पौधा इतना बड़ा हो गया है, इसकी कई सारे ब्रांच आ गई हैं। और यहाँ पे देखिए ये मतलब रस्सी पे इसको चढ़ा दूंगी इस पौधे को मैं, ताकि जो करेला मेरा फलेगा वो ज़मीन पे ना लगे, वरना मेरे करेले ख़राब हो जाएंगे। और यहाँ पे देखिए कितना हेल्दी पौधा है ये।